तो ये एक्टिवा गाड़ी है। इसमें कस्टमर का कहना ऐसा है कि इसमें ये प्रॉब्लम आ रही है कि गाड़ी किक मारते हैं तो गाड़ी के अंदर से कवर में से आवाज़ आता है, और जैसे ही किक को थोड़ी दबा देते हैं ऐसे तो आवाज़ बंद हो जाता है। चलिए हम देखते हैं इसको खोल के अंदर क्या तकलीफ है और प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। ये 8 का पाना लगेगा इसके अंदर। ये 8 की जो बोल्ट है, ये बोल्ट हम सब रिमूव कर लेंगे। ये सब बोल्ट रिमूव कर लेंगे इसके कवर के, तो ये बाहर आ जाएगा कवर। और फिर कवर खोल के देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। देखिए इसके अंदर एक यहाँ बोल्ट आता है, एक यहाँ आता है, एक यहाँ पर आएगा, एक यहाँ आएगा, एक यहाँ पर आएगा और 2 नीचे आएंगे। खोल के इसको हम बाहर निकालेंगे तो ये आसानी से बाहर आ जाएगा। दोस्तों हमने सारे बोल्ट इसके खोल लिए। अब देखिए कवर को आप इसे बाहर खींचोगे तो पूरा बाहर आ जाएगा आसानी से, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब देखिए इसमें तकलीफ़ क्या हो रही है। ये जो इसका वर्म होता है जो किक मारने से घूमता है, देखिए ये बाहर आता है। ये जो वाला वर्म है, ये वर्म बाहर आके यहाँ पर ये चक्कर को घुमाता है। ठीक है, अब इसमें क्या प्रॉब्लम हो रही है कि जो इसका ये लॉक है, देखिए मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर, तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। ये इसका वर्म है और देखिए ये यहाँ पर इसका एक लॉक है। अब ये हुआ था ऐसा कि लॉक के आगे चला गया था, इसलिए किक में भी तकलीफ हो रही थी, किक हार्ड लग रही थी और आवाज़ आ रहा था। तो हमें इसका सेटिंग ऐसे करना है कि इसके लॉक के आगे रखना है, और ये वाला जो भाग है ये स्प्रिंग के खांच में जाएगा, देखिए इस तरह से। और किक को हमें ऐसा रखना है, किक को हमें ऐसा रखना है सेंटर में। ये जो हीरो लिखेला है, होंडा लिखेला है, यहाँ पर इसके सेंटर में रखना है और इसको आसानी से भरा देना है। देखिए ये वाला जो स्प्रिंग का भाग है इस खांचे में बैठेगा। ये लॉक का जो उसका खांच है इसके अंदर बैठेगा, देखिए इस तरह से बैठेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए आसानी से बैठ गया। ठीक है, ये लॉक भी हो गया और ये आसानी से बैठ गया इसके अंदर। बस इसमें यही प्रॉब्लम थी कि किसी फोरमैन भाई ने इसको आगे बिठा दिया था, इसीलिए ये प्रॉब्लम आ रही थी। अब इसका प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा, हमने इसको पूरा प्रॉपर बिठा लिया है। दोस्तों हमने इसमें ऑयल लगा के, थोड़ा सा इसमें ग्रीस लगा के इसको कंप्लीट कर दिया है। और ये लॉक देखिए बाहर इसको इस तरह से रखना है हमें। ये जो वेल्डिंग वाला लॉक आता है, इसका कंपनी वेल्डिंग का टाका मार के देती है, इसको हमें वर्म के आगे ऐसा सेट करना है। ये लॉक ऐसा बाहर रहना चाहिए और हमारी किक ऐसी सेंटर में रहनी चाहिए जैसी ये है, तभी जाके इसका सेटिंग सही बैठेगा। और देखिए दोस्तों ये आसानी से हम इसको जैसे खोले ऐसे हमारे इसको लगा देना है, इसमें और कुछ करना नहीं है। तो देखिए दोस्तों ये आसानी से बैठ चुका है। अब जैसे इसके बोल्ट हमने 8 के खोले थे यहाँ से, वो सारे हमको लगा देने। दोस्तों ये कवर हमने देखो लगा लिया है कम्प्लीटली। अब हम किक मार के चेक करेंगे कोई साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखिए दोस्तों काम कंप्लीट हो गया है, कोई साउंड नहीं आ रहा है गाड़ी के अंदर, प्रॉपर किक भी वर्किंग कर रही है। अभी इसमें कोई इश्यू नहीं है। इसमें हमने 1 रुपये का भी पार्ट्स नहीं डाला है दोस्तों, बस सिर्फ इसको सेटिंग किया है और अपना काम हो गया बिना 1 रुपया खर्चा किए हुए। तो दोस्तों आप हमें सब्सक्राइब कीजिए, हमारे चैनल को लाइक कीजिए, और इसी तरह के हम आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो लाते रहेंगे। शुक्रिया।